हे गाइस, मैं हूं तुषार साहू एंड वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज हमारे पास में 2022 मॉडल महिंद्रा बोलेरो B6 वेरिएंट गाड़ी है। इस गाड़ी के अंदर कंपनी आपको निपॉन के 4 स्पीकर्स प्रोवाइड करती है, लेकिन आपको लगता है कि हमें एक बेस ट्यूब की ज़रूरत है, थोड़ा बेस कम आपको लगता है आपकी बोलेरो गाड़ी में, तो हमारे पास में यहाँ देखिए निपॉन कंपनी का 4200 वॉट का ये इनबिल्ट एम्पलीफायर के साथ में आता है बेस ट्यूब, जो कि आप अपनी गाड़ी के बैक साइड में इंस्टॉल करवा सकते हैं और काफ़ी डिसेंट इसका बेस का पावर रहता है। तो चलिए अभी आप देख पाएंगे निपॉन कंपनी का एकदम ब्रांडेड 4200 वॉट का ये आपको मिल जाता है बेस ट्यूब, जो कि 8 इंच के साइज़ में है और ये जो चीज़ है बोलेरो गाड़ी के लिए बहुत ही शानदार है। तो अभी इसका इंस्टॉलेशन हम लोग करने वाले हैं हमारी बोलेरो गाड़ी में। कंपनी के 4 निपॉन के स्पीकर्स डले हुए हैं, तो निपॉन का ही हम लोग यहाँ पर बेस ट्यूब का इस्तेमाल कर रहे हैं। कैनवुड का जो सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम कंपनी ने प्रोवाइड किया है, उसके साथ में इसका इंस्टॉलेशन होगा। तो चलिए, सब में पहले हमें रिक्वायरमेंट होगी एक किट एम्पलीफायर की। तो ये हमारे पास में एम्पलीफायर किट है, वायर किट इसे कहा जाता है। ये आपकी गाड़ी की बैटरी से कनेक्ट होता है और उसके बाद में स्टीयरिंग जो स्टीरियो है उसके साथ में कनेक्शन होता है, फिर बेस के साथ में कनेक्शन होता है। तो ये वायर की हमें रिक्वायरमेंट होती है, तो ये अभी हम लोग कर रहे हैं इसका कनेक्शन। तो दोस्तों, ये इंस्टॉलेशन हमारा होता है कंप्लीट और अब आप सुनिए इस निपॉन कंपनी के बेस ट्यूब का साउंड टेस्ट। दोस्तों, जैसे कि आपने देखा है इसका जो बेस का पावर है बहुत ही डिसेंट है। आप भी अपनी बोलेरो गाड़ी के लिए यदि बेस ट्यूब लगवाना चाहते हैं तो निपॉन कंपनी का ब्रांडेड आप ये बेस ट्यूब लगवा सकते हैं। काफ़ी डिसेंट का साउंड है, बेस का पावर भी बढ़िया है और सब में अच्छी बात है इनबिल्ट एम्पलीफायर की साथ में आता है, तो आपको अलग से एम्पलीफायर लेने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, यदि आपको ये चीज़ चाहिए हो भाई तो बिल्कुल हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इसे हम आपको होम डिलीवर करा देंगे। तो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।